श्री कृष्ण कहते हैं, भाग्यशाली वो नहीं होते जिन्हें सब कुछ आसानी से मिल जाता है, बल्कि भाग्यशाली तो वो होते हैं जिन्हें कुछ न मिलने पर भी उसे करने की चाह में मेहनत करना जानते हैं। क्योंकि जिन्हें सब कुछ आसानी से मिल जाए वो उसकी कीमत नहीं समझते, लेकिन जो संघर्ष से कुछ हासिल करता है वो हर सफलता की असली अहमियत जानता है। भाग्य नहीं, कर्म ही इंसान को ऊंचा उठाता है। इसलिए कभी ये मत सोचो कि तुम्हारे पास क्या नहीं है, बल्कि कर्म करो उस जज्बे पर जो तुम्हें हर हाल में आगे बढ़ने की ताकत देता है।